Another child, this time a 3-year-old, is in critical condition in Madhya Pradesh's Betul. According to the parents, the child's health deteriorated after drinking cold-resistant cough syrup, and he is admitted to a private hospital now in Nagpur. We are also learning that both the kidneys of the child have been affected due to this cough syrup. My colleague Shahid Ansari is with us, who is going to provide us some more updates. Shahid, ये नया एक केस आ रहा है from Betul. बैतूल में जो मध्य प्रदेश के बैतूल में जो 3 साल की बच्चे की जो हालत है वो गंभीर हो गई है और जानकारी में यह बात सामने आई है कि सर्दी जुकाम की दवा पीने के बाद बच्चे की तबीयत बिगड़ गई है। हर्ष यादव नाम का ये बच्चा है और इसकी उम्र महज 3 साल है। इसे जो है नागपुर के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। हर्ष के जो है दोनों गुर्दे जो है पूरी तरह से इफेक्टेड पाए गए हैं और इनमें संक्रमण फैल गया है। परिवार उसे 1 अक्टूबर को जो है पारसिया के डॉक्टर परवीन सोनी के पास ले गया है। परिवार बैतूल के जो है टीकाबरी गांव का रहने वाला है और इस को लेकर जो है अभी भी जो है जैसे बच्चे की हालत जो है गंभीर है। हालांकि परिवार अभी भी जो इस उम्मीद से है कि शायद इलाज के बाद जो है बेहतर हो जाएगी, लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये जो दवा पीने के बाद ही उसकी ये हालत हुई है और इसकी दोनों किडनी पूरी तरह से जो है संक्रमण फैल गया है इनमें और इसको लेकर जो है अभी भी ट्रीटमेंट जारी है, लेकिन अब तक जो है उसकी हालत में जो है कोई सुधार ज्यादा देखने को नहीं मिल पा रहा है। जी धन्यवाद शाहिद, हमें इतनी सारी जानकारी देने के लिए। That's all we have for you on this bulletin. We'll see you after this short commercial break.